بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام، وقال عز وجل: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. تمام قسم کی تعریف و توصیف، حمد و ثناء، بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبہ ہیں، جو ہمارا خالق حقیقی، مالک، رازق اور ہر معاملے میں مدبر ہیں، جس نے اس پوری کائنات کو خوبصورت انداز میں سجانے کے بعد مجھے اور آپ کو اس بے شمار مخلوقات میں اشرف المخلوقات بنایا. بعدہ وہ انگنت درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہ السلام پر، بالخصوص نبی آخر الزمان رحمت للعالمین، سید المرسلین، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، کہ جنہوں نے اللہ تعالیٰ کی امانت، اس کی شریعت کو ہر فرد تک، اللہ کے ہر بندے تک کما حقہ پہنچا دیا. معزز حاضرین، آج خطبہ جمعہ کا جو موضوع ہوگا، جس عنوان کے تحت، جس ٹاپک کے تحت ہم گفتگو کریں گے، وہ دراصل یہ ہے کہ پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. ابھی میں نے آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی دو مختلف آیتیں پڑھیں. پہلی آیت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ دین کے اعتبار سے، شریعت کے اعتبار سے، مذہب کے اعتبار سے، ریلیجن کے اعتبار سے اگر کوئی مذہب، کوئی دین اللہ کے پاس مقبول ہے تو وہ دین اسلام ہے. اللہ کو اگر کوئی دین محبوب ہے، پسند ہے، اللہ کسی دین کو پسند کرتے ہیں تو وہ دین اسلام ہے. اور پھر سورہ آل عمران ہی کی دوسری آیت میں اللہ نے فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، کہ جو کوئی شخص بھی دنیا میں رہتے ہوئے دین اسلام کو چھوڑ کر کسی اور دین کو فالو کرتا ہے، کسی اور دین کو اپناتا ہے اور اسی میں وہ اپنی نجات سمجھتا ہے، تو یاد رکھے اللہ نے فرمایا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ، اس سے اس دین کو قبول نہیں کیا جائے گا. اس کا یہ دین جو اس نے اسلام کو چھوڑ کر کے اپنایا ہے، جو دین باطل ہے، جس کو اللہ رب العالمین نے اپنے آسمان سے، اپنی کتابوں کے ذریعے، اپنے رسولوں کے ذریعے سے نہیں پھیلایا ہے، ایسے دین کو اگر کوئی اپناتا ہے، اس پر عمل کرتا ہے، اپنی زندگی پوری اسی میں لگا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، دین اسلام اگر ہے تو مقبول، اور اگر دین اسلام کے علاوہ کوئی دین ہے تو اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہے. وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، اجر و ثواب کے اعتبار سے، کامیابی کے اعتبار سے انسان گھاٹا اٹھانے والا ہے، نقصان اٹھائے گا کل قیامت کے دن. اس کی وجہ دین اسلام کو ترک کرنے کی وجہ ہے. دین اسلام کو ترک کرنے کی وجہ سے معزز حاضرین،
دین اسلام کے آنے سے قبل دنیا کی جو حالت تھی, بالخصوص محبت وحی, جہاں اللہ رب العالمین نے اپنے احکامات اور تعلیمات کو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا, اس سرزمین کا کیا عالم تھا؟ ہم اس زمانے کو زمانے جاہلیت کے نام سے جانتے ہیں, جہاں چھوٹے چھوٹے مسئلے پر صرف گفتگو اور لڑائی جھگڑے نہیں بلکہ جنگیں ہوا کرتی تھیں, لڑائیاں ہوا کرتی تھیں, اور ایسی لڑائیاں جو نہ صرف دو افراد میں, دو خاندان میں, دو قبیلوں میں, بلکہ نسل در نسل چلا کرتی تھی اور سال ہر سال چلا کرتی تھی. چھوٹے چھوٹے مسئلے کو بنیاد بنا کر آپس میں رنجشیں, اختلافات اور تلواریں ننگی ہو جایا کرتی تھیں. معزز حاضرین, ایسے ظلم زدہ ماحول میں جو روشنی, جس نے ماحول کو روشن کیا وہ دین اسلام کی شمع تھی, دین اسلام کی روشنی تھی. دین اسلام کے آ جانے کے بعد جو خصوصیات اس اسلام کی مختصر طور پر ہم سمجھ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, سب سے پہلے یہ کہ اس اسلام نے انسانیت کا درس دیا, انسانیت کا درس دیا. جہاں انسان درندے سے زیادہ بھٹک چکا تھا, اپنی حیثیت کو بھلا چکا تھا, ایسے میں اسلام نے انسان کو اس کی انسانیت سمجھائی, بتایا کہ اس کی حیثیت کیا ہے, اس دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد کیا ہے. پھر اس کے بعد اسلام کی خصوصیات میں سے خصوصیت جو ہمیں نظر آتی وہ یہ کہ ہر کمزور, ہر ضعیف انسان کو ظالم سے انصاف یہ اسلام دلاتا ہے. ہر کمزور کو, ہر مظلوم کو, ہر ایسے شخص کو جو پریشان کیا گیا ہے, اسے ظالم سے پورا انصاف اور حق انصاف دلاتا ہے. اور اس طریقے سے اسلام ہر قسم کے ظلم کی مذمت کرتا ہے, ہر قسم کے ظلم و جبر کی مذمت کرتا ہے. اور اسی طریقے سے اس اسلام کی دوسری تیسری خصوصیت یہ بھی ہے کہ انسان, یہ اسلام ہر قسم کے پوشیدہ ظاہری, ہر قسم کے گناہوں اور معاصی سے منع کرتا ہے, روکتا ہے کہ انسان انفرادی طور پر ہوں, اجتماعی طور پر ہوں, چھپ کر کے یا کھلے طور پر علل اعلان کوئی گناہ کرتا ہے, اسلام اس کو پسند نہیں کرتا. کیونکہ اس گناہ کا اثر جہاں اس کی ذاتی زندگی پر ہو سکتا ہے, اس کی ذاتی زندگی پر ہو سکتا ہے, وہیں اس معاشرے کو بھی وہ زلالہ زدہ کر دے گا, اس معاشرے کو بھی گدلہ کر دے گا, اس معاشرے کے آب و ہوا کو خراب کر دیں گے وہ ایک گناہ. اس لیے اسلام اپنے ماننے والوں کو, تمام انسانوں پہ تعلیم دیتا ہے کہ ہر قسم کے گناہ سے انسان بچا رہے, اس سے انسان کی ذاتی زندگی بھی محفوظ اور اجتماعی زندگی بھی محفوظ رہ سکتی ہے. پھر اسی طریقے سے اسلام کی خصوصیات میں سے خصوصیت یہ بھی ہیں کہ اسلام نے انسان کو اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں حصول علم کی ترغیب دی, علم کو حاصل کرنے کی ترغیب دی, اور اپنے زندگی کے ہر میدان میں عمل کی ترغیب دلائی, عمل پر تركیز کی, اور بتایا کہ انسان عمل, علم حاصل کرنے کے بعد اس پر جب تک عمل کرتا رہے گا, سربلندی اس کی قدم بوسی کرے گی, اسے انسان کو اس معاشرے میں باعزت بنا دے گی, صاحب فضیلت بنا دے گی. اس اعتبار سے اسلام نے اپنے ماننے والوں کو, تمام انسانوں کو یہ بات بتائی کہ علم حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ عمل بھی کرنا ہے تاکہ انسان اپنے معاشرے میں رہتے ہوئے فضیلت کو پا سکے. یہ اور ان جیسے دیگر جو خصوصیات اسلام کے سلسلے میں ہم پڑھتے ہیں, سمجھتے ہیں, کہیں نہ کہیں ان تمام میں ہمیں اسلام کی فطرت نظر آتی ہے, اسلام کی فطرت نظر آتی ہے. وہ اسلام جس نے غریب کو اس کا حق دلایا, وہ اسلام جس نے فقیروں کو مالداروں سے ان کے حقوق دلائے, وہ اسلام جس نے ظالم کے ہاتھ کو روک کر مظلوم کو ظالم کے ظلم سے بچا لیا, وہ اسلام جس نے ہر ایک کو فضیلت اور اہمیت بتائی, اس کی زندگی جینے کا سلیقہ سکھایا, ایسا اسلام ظاہر سی بات ہے کہ یہ غالب رہے گا, کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ, کہ اسلام اس دنیا میں آیا ہے ہمیشہ سر بلند رہنے کے لیے, اپنے ماننے والوں کو ہمیشہ غالب بنانے کے لیے, یہ کبھی مغلوب نہیں ہو سکتا ہے, اسلام مغلوب نہیں ہو سکتا ہے. اور اللہ رب العالمین نے, اللہ کی کتاب قرآن مجید نے بھی مسلمانوں کو یہ تعلیم دی, ولا تهنوا ولا تحزنوا وانتم الاعلون ان كنتم مؤمنین, کہ یاد رکھو دین اسلام کی دولت اگر تمہارے پاس ہے تو پھر تمہیں غمگین ہونے کی ضرورت نہیں ہے, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, غم میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے. وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, اگر تم اسلام کی ہر تعلیم پر عمل کر رہے ہو, اسلام کی تعلیمات کو سیکھنے کے بعد زندگی کے ہر پہلو میں عمل کرتے ہو, تو پھر تم ہی سربلند رہو گے, تم ہی سربلند رہو گے. یہ مثال ایسی ہی ہوئی جیسے ایک مریض اپنے بیماری سے پریشان ہے, ایسے وقت میں وہ
या तो दवा को तलाश करेगा या डॉक्टर की तलाश करेगा। अगर वो दोनों चीजें उसके पास हैं तो जिस कदर इत्मीनान महसूस करता है। और फिर इसी तरीके से एक ऐसा इंसान जो कर्ज तले दबा हुआ है, कर्ज के बोझ तले दबा हुआ है, और उसे अचानक दौलत मिल जाए, खजाना मिल जाए, तो फिर जिस तरीके से उसकी उसकी खुशी का कोई इंतहा उसकी खुशी की नहीं होती है। बिल्कुल दीन इस्लाम को हासिल कर लेने वाले इंसान की यही मिसाल है। इस्लाम हासिल कर लेने के बाद ये दौलत जो अल्लाह ताला ने हमें अता की है, हमें समझना है कि दौलत की हैसियत क्या है, इस दौलत का मकाम क्या है, इसकी फजीलत क्या है। इस इस्लाम को हासिल करने के बाद अल्लाह ने फरमाया कि तुम्हें घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है। वह अंतुमुल आलोन, तुम ही सर बुलंद रहोगे, तुम ही गालिब रहोगे। कब? इनकुम तुम मुमिनीन, अगर इस्लाम को पाबंदी से अमल करते हो, इस्लाम को अपनी जिंदगी के हर पहलू में लाजिम पकड़ते हो, इस्लाम की तालीमात को, तो तुम सर बुलंद रहोगे। इस तरीके से अल्लाह ताला ने इस आयत में शर्त बताई कि इनकुम तुम मुमिनीन, ईमान जरूरी है। ईमान जरूरी है कि अपने आप के रोब को बाकी रखना चाहते हो, अपनी शख्सियत के रोब को बाकी रखना चाहते हो, तो जरूरत है कि इस्लाम की हर तालीम पर अमल करें और उस पर अपनी जिंदगी को नाफिज करने की कोशिश करें। फिर इस तरीके से हम जब देखते हैं यही दो बुनियादें कि इस्लाम की तालीमात पर अमल करने के साथ साथ अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी की वजह से तारीख इस्लाम शाहिद है कि बड़ी बड़ी हुकूमतें इस्लाम का सामना नहीं कर सकी, मुसलमानों का सामना नहीं कर सकी। मुसलमानों ने दूर दूर तक दुनिया के कोने कोने तक इस्लामी हुकूमत को फैलाया, उनको फतुहात नसीब हुए। इस्लामी लश्कर गर्चे अपनी तादाद के एतबार से कमजोर नजर आता, लेकिन अल्लाह की मदद उनके शामिल हाल होती। वो अपनी जंग के आलम में भी नमाज को नहीं भूलते, अपने अखलाक को नहीं भूलते, एक दूसरे के एहतराम को नहीं भूलते, एक दूसरे पर तान तशनी करने का जो एक बुराई है, इंसान इस चीज़ पर वो अमल जब नहीं करते थे तो उनके अंदर अच्छाइयाँ थी, अच्छे अखलाक थे, अल्लाह की मदद उनके साथ शामिल हाल हुआ करती और दुनिया के कोने कोने तक इन्होंने फतूहात हासिल की। ये इस्लाम की तारीख है जो गवाही देती है कि जब तक मुसलमान इन कुंतुम मुमिनीन पर अमल पैरा रहे, दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतों को उन्होंने मग़लूब कर दिया। तो इस एतबार से हमें मालूम होता है कि उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी ये तारीख़ जुमला कहा था और फरमाया था, नहनु कौमुन अअज़्ज़नल्लाहु बिलइस्लामी फमहमा बतगैना बिलइज़्ज़ति बिदूनिही अज़ल्लनल्लाह। याद रखो कि हम ऐसी कौम थे जो जलील व ख़ार हो चुकी थी, जलील व ख़ार हो चुकी थी, मगलूब हो चुकी थी। अल्लाह ने हमें दीन इस्लाम की दौलत दे करके हमें इज्जत बख्शी, इस्लाम के जरिए से अल्लाह ने हमें इज्जत बख्शी। और अगर हम इस्लाम को छोड़कर किसी और चीज़ में इज्जत तलाश करना चाहेंगे, किसी और चीज़ में अपनी फजीलत तलाश करना चाहेंगे, तो याद रखना अल्लाह ताला फिर हमें जलील ख़ार कर देगा। ये तारीख़ी जुमला खलीफा थानी अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी कौम अपने लश्कर से कहा था कि अगर सरबुलंदी चाहते हो, गालिब रहना चाहते हो, अपने रोब को बाकी रखना चाहते हो, अपनी हैसियत को पहचानना चाहते हो, तो ज़रूरी है कि तुम इस्लाम पर कारबंद रहो, इस्लाम पर अमल पैरा रहो, इस्लाम की तालीमात पर अमल करते रहो, अल्लाह ताला तुम्हें सरबुलंद रखेगा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भी कुरान मजीद की सूरह हज में ये फरमाया, वला यंसुरन्नल्लाहु मन यंसुरु, बेशक अल्लाह ताला ऐसे लोगों की मदद करता है जो उसके दीन की मदद करते हैं, जो अल्लाह की मदद करते हैं, जो अल्लाह के उसके दीन की मदद करते हैं, अल्लाह ताला उनकी मदद करते हैं। इन्नल्लाहा लक़वीयुन अज़ीज़, अल्लाह ताला जबरदस्त कुव्वत वाला और ग़ालिब है। अल्लाह के दीन की मदद करो, अल्लाह ताला की जबरदस्त कुव्वतें और ताकतें तुम्हारे साथ। अल्लज़ीना इन मक्कन्नाहुम फिल अर्ज़ अक़ामुस्सलाह व आताउज़्ज़काह व अमरु बिल मारूफ व नहौ अनिल मुनकर वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर। अल्लाह ने फरमाया कि जब मुसलमानों ने, जिनको हमने हुकूमत अता की, तो उन्होंने सबसे पहले काम क्या किया, अक़ामुस्सलाह, नमाज़ों को उन्होंने कायम किया, अल्लाहु अकबर, नमाज़ों को उन्होंने कायम किया, व आताउज़्ज़काह, ज़कात को अदा करते रहे, व अमरु बिल मारूफ व नहौ अनिल मुनकर, अच्छाइयों के लोगों को तालीम देते रहे और बुराइयों से लोगों को उन्होंने मना किया। वलिल्लाहि आक़िबतुल उमूर, और अल्लाह पर ऐसा भरोसा था कि हर काम में कामयाबी की उम्मीद अल्लाह के हवाले कर देते, अल्लाह पर रख देते, अल्लाह ताला उन्हें वो ज़बरदस्त कुव्वतें और ताकतें और अल्लाह ताला ज़बरदस्त उनको फतूहात अता करते। तो मालूम क्या हुआ, ये आयत हमें तालीम देती है कि इस्लामी इज्तिमाईयत का बुनियाद और इस्लामी इज्तिमाईयत की बुनियाद और अहदाफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि इन तीन चीज़ों पर, अक़ामुस्सलाह,
نمازوں کو قائم کرنا، وَآتَوُ الزَّكَاةَ زکات کو وقت پر ادا کر دینا، اپنے فرض زکات کو نہ بھولتے ہوئے، اور پھر وَأَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَنَهُوا عَنِ الْمُنكَرِ نیکیوں کا حکم دینا اور برائیوں سے لوگوں کو روکنا۔ آپ جانتے ہیں کوئی برائی ہے اور وہ کوئی کرتا ہوا آپ کا مسلمان بھائی، آپ کا رشتہ دار، آپ کا دوست، آپ کی اولاد میں سے کوئی کر رہی ہے، اس کو منع کرنے کی ضرورت ہے، اور کوئی اچھا کام کرتا ہے اسے اور ترغیب دینا ہے، اس کی ہمت افزائی کرنا ہے، حوصلہ افزائی کرنا ہے، یہی مسلمانوں کا فرض ہے۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنکر وتؤمنون باللہ، کہ تمہیں لوگوں کے لیے نکالا گیا۔ اللہ رب العالمین نے نہیں کہا کہ صرف مسلمانوں کے لیے، کسی خاص کمیونٹی کے لیے، بلکہ پورے لوگوں کے لیے، پوری دنیا کے لیے مسلمانوں کو اللہ نے انتخاب کیا۔ کیوں؟ تاکہ لوگوں کو نیکی کا حکم دے سکیں، اچھائیوں کا حکم دے سکیں، اور اچھائیاں پوری دین اسلام میں اللہ نے رکھی، برائیوں سے روک سکیں، کیونکہ ہر قسم کی برائی سے دین اسلام نے منع کیا ہے۔ اسی لیے اسلام کی یہ خاصیت اور اس کی فطرت ہے کہ ہمیشہ غالب رہا ہے، گرچہ اس پر عمل کرنے والے کمزور ہو گئے ہوں، مغلوب ہو گئے ہوں، نہتے ہو گئے ہوں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اسلام پر مضبوطی سے قائم رہنے کی وجہ سے اللہ نے ان کو زبردست قوتیں اور طاقتیں اور حکمرانی عطا کی۔ معزز حاضرین، آج ضرورت اس بات کی ہے، اس آیت کا پیغام ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم اگر اپنی اجتماعیت کو، اپنے اتحاد و اتفاق کو باقی رکھنا چاہتے ہیں تو ہم پر یہ ضروری ہے کہ ہم اپنی ترجیحات میں ان تین چیزوں کو شامل کر لیں۔ اپنی روزمرہ کی زندگی میں جو فرض نمازیں ہیں ان کی پابندی، اپنی زندگی میں اللہ نے صاحب حیثیت اور مال والا بنایا ہے تو اپنے مال میں سے فرض زکات کو وقت پر ادا کر دینا، اس کی فکر ہمیں ہونی چاہیے۔ اور تیسری اہم ذمہ داری ہم پر جو ہیں، بحیثیت مسلمان، ہر مسلمان ایک داعی ہے، اسے ہر مسلمان کو اور ایسے انسان کو جو اسلام کی تعلیمات سے دور ہے اسے نیکیوں کا تعلیم دینا، اور جو برائی کر رہا ہے اس کو برائی سے روکنے والا عمل ہم ادا کرتے ہیں تو پھر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کے ذریعے سے تمہاری اجتماعیت، تمہاری آپسی محبت، تمہاری آپسی ہمدردی یہ باقی رہے گی، اجتماعیت باقی رہے گی، تمہارے صفوں میں مضبوطی آئے گی۔ اور اگر ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالتے ہوئے، ایک دوسرے کی ناحق برائی بیان کرتے ہوئے انسان ایک دوسرے پر ظلم کرتے ہوئے زندگی گزارے تو پھر یاد رکھیں، یہ مسلمان کا شیوا نہیں ہے، یہ مسلمان کی پہچان نہیں ہے، یہ اسلام کی تعلیمات نہیں ہیں۔ اسلام نے ہر قسم کی چھوٹی سے چھوٹی برائی سے بھی منع کیا ہے، یہاں تک کہ انسان نے یہ بھی تعلیم دی کہ کسی کے جذبات سے بھی نہ کھیلا جائے، کسی کے جذبات، اس کے افکار سے بھی نہ کھیلا جائے۔ چھوٹی سی مثال، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر تم تین لوگ ہو تو دو تیسرے کو چھوڑ کر آپس میں گفتگو نہ کریں، دو لوگ تیسرے کو چھوڑ کر آپس میں باتیں نہ کریں۔ وجہ کیا ہے؟ فَإِنَّ ذَلِكَ يُحْزِنُهُ، تمہارا یہ عمل، تمہاری یہ حرکت کہ تم نے تیسرے کو چھوڑ دیا اور دو آپس میں گفتگو میں مشغول ہیں، اس کے دل کو نقصان ہوگا، اس کے دل کو تکلیف پہنچے گی، وہ یہ سوچے گا کہ مجھے اپنا نہیں سمجھا گیا، یا پھر اس کے ذہن میں شیطان اس کے ذہن میں یہ وسوسہ ضرور لائے گا کہ ضرور میرے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے۔ اس سے اتحاد کہاں باقی رہے گا؟ اس سے آپسی محبت کیسے باقی رہے گی؟ یہ چھوٹی سی مثال، یہ چھوٹی سی مثال اتحاد کو باقی رکھنے کے لیے۔ اب اس جیسی دیگر تعلیمات اسلام کی اگر آپ دیکھیں تو ہر موقع پر، ہر محل میں اسلام نے یہ ترغیب دلائی اور اس پر زور دیا کہ اسلام اور مسلمانوں کو چاہیے کہ اپنی اجتماعیت کو باقی رکھیں، اپنی اجتماعیت و اتحاد کو باقی رکھیں، اپنے صفوں میں اپنی محبت کو کم ہونے نہ دیں۔ آپ جانتے ہیں اسلام کی ابتدا سے، انبیاء کے زمانے سے، ہمیشہ دشمنان اسلام نے یہ کوشش کی اور ضرور کوشش کی، اور بڑے بڑے حربے انہوں نے اپنائے کہ کسی بھی طریقے سے مسلمانوں کو اسلامی تعلیمات سے متنفر کر دیا جائے، دور بھگا دیا جائے، ان کے ذہن و دماغ میں غلط فہمیاں پیدا کر کے اسلام سے دور کرنے کی ہر زمانے میں کوشش کی گئی، ہر زمانے میں پروپیگنڈے پیدا کیے گئے، ہر زمانے میں غلط لٹریچر کے ذریعے سے، غلط زبانوں کے ذریعے سے، غلط تحریروں کے ذریعے سے، غلط تقریروں کے ذریعے سے، غلط کردار کے ذریعے سے مسلمانوں کے لیے یہ کوشش اور سازش ضرور کی گئی کہ مسلمان کسی نہ کسی طریقے سے اپنے اسلام سے بدزن ہو جائیں، اپنے اسلام کو برا سمجھنے لگ جائیں۔ ایسی کوششیں ہر زمانے میں کی گئیں، اور اتنا ہی نہیں صرف مسلمانوں کو بلکہ جو غیر مسلم تھے، جنہوں نے اسلام کو ابھی سمجھا نہیں تھا، ایسے کمزور یا ایسے نازک ذہنوں میں یا ایسے صاف ذہنوں کو بھی خراب کر دیا گیا، ایسے غلط پروپیگنڈوں کی وجہ سے، غلط افکار و نظریات کی وجہ سے، اور غلط تحریروں اور تقریروں کی وجہ سے۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ سازشیں پچھلے ادوار سے چلتی آ رہی ہیں اور آج بھی ہو رہی ہیں، آج بھی ہو رہی ہیں، اسلام کے خلاف یہ سازشیں آج بھی ہو رہی ہیں، چاہے وہ چھوٹی مجلس ہوں،
बड़ी महफिलें हों, खुफिया तौर पर हों, अब तो अलल ऐलान हर कोई इस्लाम के खिलाफ अपने सीने को ठोक करके बुराइयां बयान करने पर तुला हुआ है। ऐसे में मेरे और आपकी जिम्मेदारी क्या है, मुझे और आपको क्या करना चाहिए, एक मुसलमान के दिल में उठने चाहिए ये सवाल उठना है, ये दर्द उठना है कि मेरे इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है। मेरे इस्लाम ऐसा दीन जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आसमान से नाजिल किया, इस दीन को फैलाने के लिए अपने अंबिया को भेजा, इस दीन की तालीमात को फैलाने के लिए हर जमाने में जरूरत के तहत अल्लाह ताला ने किताबों को बतौर निसाब निसाब जिंदगी बना करके अल्लाह ने नाजिल किया। ऐसे साफ दीन पर अगर कीचड़ उठाला जाए, ऐसे साफ दीन की तालीमात को अगर बुरा भला कह करके आम करने की कोशिश की जाए तो मेरी और आपकी जिम्मेदारी क्या होती है। मेरी और आपकी जिम्मेदारी ये है कि आज बिलखसूस जिस बड़े पैमाने पर इस्लाम के खिलाफ मुख्तलिफ हरबे अपनाए जा रहे हैं, मुख्तलिफ तौर पर मीडिया हो कि सोशल मीडिया हो, जिस वसी पैमाने पर इस्लाम और मुसलमानों को बदनाम करने की आए दिन हर दिन साजिशें हो रही हैं, ऐसे में एक सवाल जो उठता है, क्या इसमें मेरे और आपकी अमली कोताही नहीं नजर आती। जिस वसी पैमाने पर इस्लाम को बदनाम किया जा रहा है, आप पहले जमाने को सामने रखें और अब के हमारे दौर को सामने रखें, पहले गलत साजिशें गलत जहन उतने नहीं पनपते थे जितने आज हैं। पहले गलत बात को फैलने और दूसरों तक पहुंचने में जो वक्त लगा करता था, आज वो वक्त दरकार वो वक्त उतना मतलूब नहीं है। थोड़े से वक्त में पूरी दुनिया के कोने कोने तक ये बुराइयां और बुरे जहन और बुरे ख्याल फैल जाते हैं। ऐसे में हम ये जान सकते हैं, हम ये समझते हैं कि मुसलमानों की कम्युनिटी और मुसलमानों के समाज में कहीं ना कहीं अमल के एतबार से इतना बड़ा झोल नजर आता है, इतनी बड़ी कोताही नजर आती है कि जिसकी वजह से आज इतने पैमाने पर मुखालिफीन को यह मौका मिल गया कि उनको बदनाम किया जाए। ये समझने वाली बात है। वल्लाही दिल में यह हरगिज ख्याल नहीं है कि मनफी तौर पर किसी की बुराई बयान की जाए, बताना यह मकसद है कि मनफी आमाल को खत्म करने की जरूरत है, हमारे अपने आप को तैयार करने की जरूरत है, इस्लाम पर अमल करने की जरूरत है। सहाबा का वो अमल और किरदार देखिए, इस्लाम की तालीमात तो दूर, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की छोटी छोटी सुन्नतों को याद रखकर उस पर अमल करने की कोशिश किया करते थे। इस तरीके से मुझे और आपको बनाना है। और ये जो इस्लाम के खिलाफ रोजाना कुछ ना कुछ हरबे अपनाए जा रहे हैं, आइए देखते हैं कि वह हरबे और प्रोपोगंडे क्या हो सकते हैं। सबसे पहली चीज ये है कि इस्लाम के खिलाफ ये जहन साजी हो रही है। पहले तो न्यूज़पेपर्स वगैरह में ये बात आम होती थी, लेकिन अब खुफिया तौर पर अलानिया तौर पर मजलिसों में बिलखसूस नौजवान तबके को टारगेट करके उनके जहन साजी की जा रही है, उनके जहन को बदलने की कोशिश की जा रही है और ये बात आम करने की कोशिश की जा रही है कि इस्लाम दहशतगर्द है, इस्लाम अमन पसंद मजहब नहीं है। सुभान अल्लाह, इस्लाम की तारीख आप पढ़कर देखें। अभी हमने अपनी बात अपनी गुफ्तगू का आगाज इसी से किया कि जब दुनिया जलालत में मशगूल थी, दुनिया झगड़े और लड़ाई को पसंद करती थी, ऐसे में इस्लाम ने आकर के हर हक वाले को हक दिया, हर जालिम के हाथ को रोका। हम अपनी तारीख को भुला चुके हैं, हम अपनी तारीख को भुला चुके हैं। इसलिए ये समझना है कि क्या ये इल्जाम जो आज इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ लगाया जा रहा है ये सच है, क्या ये सच है? जाहिर सी बात है कि हर मुसलमान बल्कि कई गैर मुस्लिम इस बात की मुखालफत करेंगे और कहेंगे कि ये बात गलत है, ये बात गलत है। फिर वजह क्या है कि हम इस बात को साबित करने में इतने कमजोर क्यों नजर आ रहे हैं, हम इस बात को गलत साबित करने के लिए वो कोशिश क्यों नहीं कर रहे हैं? जाहिर सी बात है कि हमने अपनी तारीख को भुला दिया, हम इस्लामी तालीमात को भूल चुके, या फिर इस्लाम के महासिन इस्लाम की बुनियादी तालीमात हमारे मुताले में नहीं। तो मालूम क्या हुआ, ये वक्त तकाजा करता है कि हम इस्लाम के बारे में मालूमात हासिल करें, अपने दीन के बारे में मालूमात हासिल करें। बड़ा अफसोस होता है कभी किसी मजलिस में कोई मौजू छिड़ जाए, इस्लाम के खिलाफ बुराइयां बयान हो जाए, मुसलमान में माफ करे मैं किसी का दिल नहीं तोड़ना चाहता, मुसलमान में ये ताकत और वो जबान में उतनी तासीर नहीं है कि वो वक्ती तौर पर आए हुए इस शुबे को खत्म कर सके, इस्लाम के खिलाफ उठने वाले इस इल्जाम को खत्म कर सके, अपने इस्लाम की अच्छाई को बयान करके इस गलत जहन को तोड़ सके। आज ये बहुत कम नजर आता है। फिर इस तरीके से दूसरा जो अहम मसला हमारी मुस्लिम कम्युनिटी से जो उछाला जा रहा है हर तरीके से, किसी ना किसी मजलिस में इसको मौज़ू बहस बना करके काफ़ी तवील बहसें होती हैं, वो निकाह और तलाक के मसले को लेकर के, निकाह और तलाक के मसले को लेकर जिस कदर मुस्लिम कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है,
इसमें कहीं ना कहीं हमारी कोताही है या नहीं, हमें समझना है, हमें समझना है। ये मनफी पहलू और मनफी बातें इसलिए हो रही हैं कि ये वक्त का तकाजा है, हमें समझना है, वक्त का तकाजा है। ये वक्त तकाजा कर रहा है कि हम इस सिलसिले में गौर करें, और इस सिलसिले में उमूमन जो जहन पाया जाता है निकाह के सिलसिले में, ये जो जहन पाया जाता है कि अक्सर लोग ये समझते हैं कि ये जिंदगी की एक जरूरत है, जिंदगी की एक रस्म है, जिसे एक वक्त के एक उम्र के एक स्टेज में आकर के जरूरी तौर पर अदा करना है। नहीं मेरे भाई, इससे पहले हमें यह समझना है कि हमारी इस्लाम की तालीम है, यह एक मुकद्दस इबादत है, अल्लाह ताला ने इसे अपने अंबिया से इस सुन्नत को जारी रखा, और कयामत तक ये चीज बाकी रहेगी। और उससे बढ़कर आगे ये भी है कि घर के जो जिम्मेदार अफराद होते हैं, वालिदैन और सरपरस्त होते हैं, उन पर यह जरूरी है कि वो इस निकाह के सिलसिले में मालूमात अपने पास जो रखते हैं, इस्लामी तर्ज जिंदगी को अपने बच्चों तक पहुंचाने की कोशिश करें। निकाह के सिलसिले में समझाने की जरूरत है, निकाह का माना और मतलब क्या है, हुकूक ज़ौजैन क्या है, एक शौहर पर बीवी के हकूक क्या आते हैं, एक बीवी पर शौहर के हकूक क्या होते हैं। अपना बच्चा अगर किसी के घर शादी करके अपनी उनकी किसी की बच्ची को अपने निकाह में लाता है, तो बहसियत शौहर बहसियत बाप उसकी क्या जिम्मेदारी होती है, इन चीजों को समझाने की जरूरत है। एक बच्ची को यह समझाने की जरूरत है कि वो किसी घर में बहू बनकर के जाती है तो उसके क्या हकूक हैं, शौहर के हकूक क्या होते हैं, उसकी सास और ससुर के क्या हकूक होते हैं, शौहर के रिश्तेदारों के उस पर क्या हकूक होते हैं, इन तमाम चीजों को समझाने की जरूरत है। बल्कि मैं ये कहता हूं कि आज ये वक्त तकाजा करता है कि हर शादी होने वाले लड़के और लड़के की काउंसलिंग होनी चाहिए, उनके जिम्मेदारों की काउंसलिंग होनी चाहिए। काउंसलिंग से मुराद ये है कि एक मजलिस ऐसी बैठी जाए जिसमें इन तमाम मौजूआत पर गुफ्तगू हो, जाने उनके जहनों दिमाग में निकाह और तलाक के मसले को लेकर की क्या बातें और क्या मालूमात है। वल्लाही अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे, ये टीवी चैनल्स के जरिए से, फैश लिटरेचर के जरिए से, ये फिल्मी सीरियलों के जरिए से, शादी जैसे एक मुकद्दस इबादत को जिस तरीके से बदनाम किया गया गलत जहन में, आज नौजवान को पूछे शादी, आगे वो अपनी जबान से फौरन कहता है हंसते हुए तंज करते हुए बर्बादी। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे ऐसे नौजवानों पर। शादी जिंदगी में खैर और बरकत लाती है, शादी जिंदगी में इंसान को सही और गलत का फर्क समझाती है, शादी इंसान को एक जिम्मेदार आदमी बनाती है, शादी अल्लाह ताला से करीब होने का एक जरिया है। जरूरत इस बात की है कि इन मसाइल पर हम गौर करें, जो जिम्मेदार हैं, माँ बाप हैं, औलिया हैं, सरपरस्त है, उन पर जरूरी है कि इन मसाइल को समझें, इनकी संगीनी को समझें। आज हमारी नौजवान नस्ल के जहनों में क्या बातें घुसेड़ दी जा रही हैं, क्या बातें उनके जहनों में पनप रही हैं, और ऐसे मसाइल जो हमारे इस्लाम से ताल्लुक रखते हैं उस सिलसिले में गलत जहन रख करके जब ये किसी नए रिश्ते में दाखिल हो जाते हैं तो उसके हकूक का कोई पता नहीं, शौहर होने के एतबार से उस पर क्या हकूक है उसे मालूम नहीं है, बीवी होने के एतबार से नौजवान लड़की को मालूम नहीं उसके क्या हकूक हैं, तब जाकर के आपसी मोहब्बत की बजाय आपसी नफरतें पनपने लगती हैं, एक दूसरे के हकूक में कोताही होने लगती है, फिर जाकर के आपसी बात आती है खुला तक या तलाक तक। अल्लाह रहम करे, अल्लाह रहम करे, आज हमारे ये समाज की हालत होती चली जा रही है। इसलिए जरूरत इस बात की है कि इन मसाइल पर गौर व फिक्र करें और खुलकर गुफ्तगू की जाए। आज इन मसाइल को भी टारगेट कर करके अल्लाह अकबर बात पार्लियामेंट तक पहुंच चुकी है, छोटी छोटी मजलिसों में, सोशल मीडिया पर, न्यूज चैनल्स में इसको मौजूद बहस बना करके इस्लाम और मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है। आज कई ऐसे केसेस हैं, कई ऐसे केसेस हैं जो अभी तक हल नहीं हुए हैं। सुभान अल्लाह, इस्लाम की तालीम आप देखें, सूरह बकरा कुरान मजीद की दूसरी सूरह, सूरह फातिहा खत्म हो जाने के बाद सूरह बकरा का अक्सर हिस्सा आप देख लें, इस्लाम के इस इज़दिवाजी रिश्ते को अल्लाह ताला ने किस तरीके से खोल खोल करके इन मसाइल को बयान किया, और जहां भी इख्तिलाफ आने के जो असबाब हो सकते हैं अल्लाह ताला ने उनको खत्म करने के जो जराए हैं वो बताए, और यहां तक भी बताया कि हर मरहले में जहां भी मियां बीवी में इख्तिलाफात आ जाए, कहीं भी वो एक दूसरे से जुदा होने की सोच अपने जहन में लाते हैं, वहां पूरी कोशिश की जाए कि इनके दरमियान इत्तेहाद पैदा की जाए, इनकी इस्लाह की जाए, इनको जोड़ करके रखने की कोशिश की जाए। यहां तक कि अल्लाह ने फरमाया हकम मिन अहली व हकम मिन अहलिहा, कि एक ऐसे आदमी को मुकर्रर किया जाए जो जिम्मेदार बने लड़के की जानिब से, लड़की की जानिब से, और उन दोनों को भी यह नसीहत की गई कि उनकी नीयत में उनके जहन और दिमाग में ये बात रहे कि हम आपस में जोड़ने की कोशिश करेंगे। आज क्या हो रहा है, जिनको मुकर्रर किया जाता है सरपरस्त बनाकर, जिम्मेदार बनाकर,
वो पहले ही से जहन बना करके आते हैं कि इनको कैसे अलग किया जाए। अल्लाह, क्या हमने पूरी सूरत को बदल नहीं दिया, पूरी तालीमात को बदल नहीं दिया? ये इस्लाम की तालीमात है जिनसे हम दूर हैं, कोसों दूर हैं। इस वजह से आज हमारे माशरे में इस तरीके से इख्तिलाफात, इस तरीके से बुराइयां आम हो रही हैं, घरों तक दाखिल हो चुकी हैं, दिलों में नफरतें पैदा हो चुकी हैं। शादी के नाम से आज नौजवान, अल्लाह माफ करे, लड़के हों या लड़कियां हों, डरने लगी। समझाने की जरूरत है। फिर इस तरीके से एक और अहम मसला जिसको उछाला जाता है कसरत से, वो तअद्दुद इज़्दिवाज है। एक मर्द के लिए दीन इस्लाम ने ये मौका दिया कि वो एक से ज्यादा शादी कर सकता है। लेकिन यहाँ एक बात मैं बताना चाहता हूँ, बिलखसूस इस मसले को यहाँ इस बार इसलिए भी जिक्र किया जा रहा है, आज गैर मुस्लिम तो दूर, खुद मुसलमान भी जब इस मौजू पर गुफ्तगू शुरू होने लगे तो घोंखला जाते हैं, परेशान होते हैं। यहाँ इस मसले को इसलिए बताना जरूरी है कि सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि आज इन मसाइल पर गुफ्तगू कर करके इस्लाम के खिलाफ जहन साजी की जा रही है। और ये बताया जा रहा है कि अगर एक मुसलमान एक से ज्यादा शादी करता है, एक बीवी से इतनी औलाद अगर उसे है और दूसरी बीवी से इतनी औलाद है, चार बीवियों से इतनी औलाद अगर हो जाए और इन चारों बीवी के औलाद को लेकर के तुम्हारे खिलाफ अगर लड़ने आ जाए तो तुम क्या करोगे? इस तरीके से जहन बनाया जा रहा है। शादी होगी या नहीं होगी, एक से ज्यादा, ये बात का मसला है। लेकिन ये जो दीन इस्लाम की तालीम है, इस सिलसिले में खुद मुसलमानों को संजीदगी से इसका मुताला करना जरूरी है। अब यहाँ हमारी जिंदगी को छोड़ दें, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की शख्सियत और सीरत को सामने रख करके ये बदनाम किया जाता है कि इनके रहनुमा ने, इनके कायद ने, मोहम्मद ने, जिसको ये अपना नबी मानते हैं, वो नऊज़ु बिल्लाह ऐसे मनचले आदमी थे, नऊज़ु बिल्लाह इन्होंने अपनी ख्वाहिशात की तकमील के लिए एक से ज्यादा शादियां की और अपने मानने वालों को भी ये बात बताई? नहीं मेरे भाइयों, इसके कई मकासिद थे। खुद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के एक से ज्यादा शादियां करने के कई मकासिद थे। और ये बात भी आपके जहन में रखें, ये हर किसी को वाजिब नहीं किया गया है कि आप एक से ज्यादा शादी जरूर कर लें। एक हो गई कि दूसरे का ख्याल आपके जहन में आए, नहीं, ये मामला इतना आसान नहीं है, ये मामला इतना आसान और इतना सस्ता नहीं है। याद रखें, शौहर के लिए जो दूसरी शादी का ख्याल भी अगर रखता है, उस पर कई चीजें जरूरी है। सबसे पहले ये कि वो इंसाफ कर सकता है कि नहीं कर सकता, हुकूक की अदाई कर सकता है कि नहीं कर सकता है, औलाद की सही तरबियत कर सकता है कि नहीं कर सकता है, सबकी जिम्मेदारी वो लेकर गुजर सकता है या नहीं गुजर सकता है, ये सवालात अपने सामने रखे। उसके बाद ये तसव्वुर को अपने जहन में लाए कि वो वाकई इसका अहल है कि नहीं, ये बात की बात है। लेकिन ये बताना जरूरी है कि आज इन मसाइल पर भी गुफ्तगू करके जहन साजी की जा रही है। आप देख लें, कई ऐसे वीडियोज आपको वायरल होते हुए नजर आ रहे हैं सोशल मीडिया पर, बस कुछ नौजवान बैठे हैं, बड़ा स्टेज नहीं सजा है, कोई माइक नहीं है, कुछ नौजवान बैठे उनके सामने बैठ करके बताने वाला ये इस्लाम के खिलाफ जहर घोल रहा है उनके जहनों में कि इस तरीके से एक से ज्यादा शादियां कर कर ये अपनी फौज तैयार कर रहे हैं। क्या इस्लाम में शादी का ये मकसद बताया गया कि वो किसी के खिलाफ खड़े हो जाएं, ना हक तरीके से किसी पर जुल्म करें? नऊज़ु बिल्लाह, ये इस्लाम की तालीमात नहीं। इन चीजों को भी समझने की जरूरत है। फिर इस तरीके से औलाद देने और ना देने का मसला तो इंसान के इख्तियार में नहीं है, अल्लाह का इख्तियार है। किसी को औलाद दे, किसी को ना दे, किसी की एक ही शादी हुई हो लेकिन उसे औलाद अल्लाह ने नहीं दी, किसी की एक ही शादी हो उसको अल्लाह ने 10 से ज्यादा भी औलाद दे दी, ये अल्लाह का इख्तियार है, ये अल्लाह की कुदरत है। इन चीजों को समझकर समझाने की जरूरत है। फिर इस तरीके से ये जो मसाइल आपके सामने बयान किए गए, बिलखसूस आज आप टीवी ले लें, टीवी चैनल्स, न्यूज, अखबार तमाम को ले लें, इन पर बातें हो रही हैं, जिस तरीके से गलत जहन साजी और गलत बातें पनप रही हैं, हम पर भी जरूरी है कि हम अपने स्कूल्स हों, अपने मदारिस हों, अपने कॉलेजेस हों, उनके निसाब में इन बातों को ला करके अपने मुस्लिम बच्चों और बच्चियों के जहनों को बनाने की कोशिश करें, इस्लाम के मुताबिक बनाएं, इस्लाम के इन मौजूआत पर, इन गुफ्तगू, इस पर खुल करके गुफ्तगू हो, कुरान की तालीमात बताई जाएं, हुकूक की अदायगी को बताया जाए, इन तमाम चीज़ें हमारे दर्स में शामिल होना चाहिए। फिर इस तरीके से एक और बात जो आपके सामने रखना है वो ये कि अगर एक मुजरिम ही उठ करके ये कहे, एक फसाद फैलाने वाला फसाद ही ये कहे कि मेरी जान को नुकसान है, क्या आप समझेंगे कि ये बात माकूल है? क्या कोई कहेगा कि फसाद फैलाने वाला शख्स जिसके हाथ में खुद हथियार है और वो खुद ये कहे कि मेरी जान नुकसान में है, ये बात गलत है। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ कि आज जिस तरीके से मॉब लिंचिंग का नाम से और इस तरीके से हुजूमी तशद्दुद जो अपनाया जा रहा है, टॉर्चर किया जा रहा है, एक आदमी के मुकाबले कई लोग जमा होकर के इज्तिमाई तौर पर यह जुल्म जो करते हैं, इस सिलसिले में भी गौर व फिक्र करने की जरूरत है।
गौर फिक्र करने की जरूरत है। और यहां मैं बिलखसूस ये बात बताना चाहता हूं, इस किस्म के जो वीडियोस वायरल हो रहे हैं, इसमें हमें चाहिए कि हम किसी एक वीडियो को देखने के बाद उसको वहीं डिलीट कर दें, आगे ना फैलाएं, अपने दोस्तों अहबाब के हल्के में हरगिज ना फैलाएं। क्या वजह क्या है? वजह इसकी ये है कि दुश्मन जिस तरीके से जहन बनाते हैं, वो ये चाहते हैं कि मुसलमानों में खौफ पैदा हो। हम भी फैला करके उनकी मदद तो कर रहे हैं, उनकी मदद कर रहे हैं, इस तरीके से ये चीज़ें फैलाएं, नऊज़ु बिल्लाह आज का दौर गुजर जाए, आने वाली नस्ल के दिलों में खौफ पैदा हो जाएगा और उनको यही बात जहन में बैठ जाएगी कि शायद मुसलमान जुल्म सहने के लिए है। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह रहम करे, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो। हम पर ज़रूरी है कि इन चीज़ों पर हम संजीदगी से बात करें और ये जो जुल्म करने वाले सालिम हैं, ये फसादी किस्म के जो अफराद और जहन हैं, नऊज़ु बिल्लाह इनकी हद तो यहाँ तक हो गई कि नौजवान मुस्लिम और नौजवान मर्द और नौजवान बच्चे और बच्चियों के हाथ में जहाँ किताबें और कलम होनी चाहिए, उनके हाथ में हथियार थमा कर कह रहे हैं कि आत्मरक्षा के लिए इनको दिया गया है। अल्लाह अकबर। फिर इस तरीके से एक और बात जो आपके सामने रखनी है वो ये आखिरी बात कि हम ऐसे मामलात में अपने इस्लाम की तालीमात पर अमल करते हुए क्या तदाबीर अपना सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी किताब कुरान मजीद में फरमाया कि इस्लाम का मंशा और इस्लाम का मकसद ये नहीं कि वो किसी इंसान को नुकसान पहुँचाए। من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا। अल्लाह ने यहां तक फरमाया कि अगर कोई इंसान किसी एक इंसान को भी नुकसान पहुंचाता है, किसी एक इंसान की भी जान ले लेता है फसाद फैलाने की गर्ज से, वो एक इंसान को नहीं बल्कि वो पूरी इंसानियत को खत्म कर रहा है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदी। हकीकी मुसलमान, जो मुसलमान अपने इस्लाम पर अमल करता है, अगर अपने आप को मुसलमान कहलवाना चाहता है तो उसके उस पर यह जिम्मेदारी है, उसकी पहचान ये अल्लाह के नबी ने बताई कि उसकी जबान से उसके हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे। ये इस्लाम की तालीमात है, ये इस्लाम की तालीमात को आम करने की जरूरत है। तसव्वुर करके देखिए, जिस इस्लाम ने बहते हुए पानी में हुजूर खर्सी से मना किया, क्या वो किसी गैर किसी इंसान के नाहक तरीके से खून बहाने की तालीम दे सकता है? फिर इस तरीके से हमारी एक जिम्मेदारी ये भी है कि इस दिवाजे मसाइल में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जिनके बारे में अल्लाह ताला ने फरमाया लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए तुम्हारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में आपकी जिंदगी के हर पहलू से आपके लिए आइडियल है, नमूना है, मिसाल तुम्हें अल्लाह के नबी की जिंदगी से ले सकते हो। इस दिवाजे मसाइल में आप देख लें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क्या फरमाया, खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपने घर वाले के लिए सबसे बेहतर हो, उसके हकूक अदा करता हो, उसके साथ अच्छे उसने अखलाक से पेश आता हो, अपने बच्चों के साथ अच्छे अखलाक से पेश आता हो, उनकी सही इस्लामी तरबियत अपनाता हो, अपने घर की चार दीवारी में जो अच्छा आदमी है वही माशरे में अच्छा हो सकता है। क्यों? फरमाया वाना खैरुकुम लिअहली, क्योंकि मैं अपनी अपने आल औलाद के लिए सबसे अच्छा इंसान हूँ। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी पढ़ें, हमें आपकी जिंदगी कैसे मालूम हुई? बाहरी जिंदगी सहाबा से और घर की जिंदगी घरेलू जिंदगी आपके अजवाज से हमें मालूम हुई। अल्लाह के नबी की बीवियों ने खुद गवाही दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रवैया, आपके अखलाक, आपका हुस्ने सुलूक कैसे अपने बीवियों के साथ हुआ करता था। इसीलिए फरमाया खैरुकुम खैरुकुम लिअहली, अपने घर की चार दीवारी में जो आदमी अच्छा है वही सबसे अच्छा है। वाना खैरुकुम लिअहली, मैं तुम में सबसे बेहतर अपने घर वालों के लिए हूँ। ये बात भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जिंदगी से हमें सीखने की जरूरत है और लोगों को सिखाने की जरूरत है। फिर इस तरीके से हमारे तालीमी इदारे हों या फिर रिफाही इदारे हों या स्कूल्स हों, कॉलेजेस हों या ऑफिसेस हों, यहाँ पर हमारे मातहत में रहने वाले जो अफराद होते हैं, बिलखसूस जो गैर मुस्लिम हैं, उन पर उनके सिलसिले में हम पर ये ज़रूरी है कि हम अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें, अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें, नरमी से उनसे गुफ्तगू करें। वैसे तो वो काम करना ही है, तो अच्छे अंदाज में उनसे काम करवाएं, अच्छे अंदाज में उनसे ताल्लुकात को कायम रखें। ये बात इसलिए कह रहा हूँ और पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ क्योंकि वो इस्लाम के सिलसिले में कोई किताब पढ़ करके मुताला नहीं करते, वो आपको देख करके, आपके शब रोज को देख कर, आपके अखलाक को देख कर, आपके कैरेक्टर को, आपके बात करने के अंदाज को देख करके इस्लाम को समझने की कोशिश करते हैं।
इसलिए हम पर यह जरूरी है आज के हालात में कि हम ऐसे लोगों के साथ अपने महतहतों के साथ बिलखसूस जो गैर मुस्लिम हमारे साथ रहते हैं उन जिनसे हमारे ताल्लुकात हैं चाहे दोस्त हो या हमारे नौकर और खादिम हो ऐसे लोगों के साथ हम अच्छे ताल्लुकात रखें। उठते बैठते उनको अच्छी बातें बताएं, उनके साथ अच्छे सलूक से नर्म गुफ्तगू करें, क्योंकि इसी के जरिए से हम न सिर्फ अपनी जिंदगी का कैरेक्टर सर्टिफिकेट देते हैं बल्कि इस्लाम की सही तालीमात हम उन तक पहुँचा सकते हैं। ये सबसे बेहतरीन जरिया है। फिर इसी तरीके से एक और बात यह भी है कि यह उम्मत बड़ी मशक्कतों से बनी है। इस उम्मत में इत्तेहाद और इत्तेफाक बड़ी तकलीफों को सहने के बाद बड़ी बड़ी कुर्बानियां देने के बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की आपके अजवाज मुतहरात की सहाबा की सहाबियात की ताबईन की तबे ताबईन की मुकम्मल तमाम सलफ़ सालेहीन की कई कुर्बानियां देने के बाद ये उम्मत जुड़ी है। लिहाजा इसको आज के दौर में जुड़े रखने की पर कोशिश करें, इसी पर जोर दें। छोटी छोटी बातों पर अपनी सफ़ों में इख्तिलाफ ना पैदा करें, छोटे छोटे मसलों पर अपनी सफ़ों में इत्तेहाद को बातें रखें, इख्तिलाफात को इंतशार को कभी पनपने ना दें, अपने दिलों में मोहब्बत बाकी रखें। अगर आपको किसी मसले के सिलसिले में मालूमात नहीं है, आप नहीं समझ पा रहे हैं इस मसले को कैसे हल करूँ, दुआ कीजिए अल्लाह ताला से, दुआ कीजिए और इस गर्ज से दुआ कीजिए कि मैं अपनी कौम का अपनी जमात के अपनी जमीयत के अपनी तंजीम के इत्तेहाद को बाकी रखने के लिए अल्लाह तुझसे दुआ मांगता हूँ कि इस मसले को मैं लोगों के सामने कैसे पेश करूँ। हो सकता है आप हक पर हैं लेकिन हक को मनवाने की सलाहियत आपके पास कितनी है यह आपको समझना है, अल्लाह से मांगना है। आप हक पर रहते हुए लोगों से बदसलूकी करें और कहें कि यही हक है तुम इस तमाम को मान लो, लोग नहीं मानेंगे गरचे के आप हक पर हैं, वो बातिल पर होते हुए भी लोग मुख्तलिफ हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे, मुंतशिर हो जाएंगे। इसलिए हम पर यह ज़रूरी है कि हम अपने अखलाक को सही करें, अपने इत्तेहाद को बाकी रखें। ये उम्मत है मुस्लिमा हर मसलक के लिए हर एक के लिए ये पैगाम है हमारा कि अपने सफ़ों के दरमियान इत्तेहाद को बाकी रखें। हमारे इसी इख्तिलाफ की वजह से हमारे इसी इंतशार की वजह से मुखालिफीन कहीं ना कहीं वक्तन फवक्तन इसका गलत फ़ायदा ज़रूर उठा रहे हैं। हम पर यह ज़रूरी है कि हम अपने इस्लाम की अपने आमाल की अपने अखलाक की हिफाजत करें, अपनी तालीमात अपनी ज़िंदगी को इस्लाम की तालीमात के मुताबिक गुजारने की कोशिश करें। लिहाजा हम पर यह ज़रूरी है, अल्लाह ताला ने यही फरमाया युरीदून अन युतफिउ नूर अल्लाह बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलो करिहल काफिरून। के नूर खुदा है कुफ्र की हरकत पर खंदाजन, नूर खुदा है कुफ्र की हरकत पर खंदाजन, फूंकों से चराग बुझाया ना जाएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को इस्लाम को समझने इस्लाम की तालीमात को समझने के बाद कम हक हो उन पर अमल करने के अल्लाह हमें तौफीक इनायत फरमाए। हमें बतौर मुसलमान अपनी जिम्मेदारियों को समझते हुए अपनी ज़िंदगी को इस्लाम कुरान और हदीस के मुताबिक गुजारने के अल्लाह हमें तौफीक इनायत फरमाए। हमें अल्लाह ताला अच्छे अखलाक वाला बनाए, अपनी ज़िंदगी को सुधारने वाला बनाए और दूसरों को अच्छाई का हुक्म देने वाला बुराइयों से रोकने वाला बनाए। अल्लाह जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर बाकी रखे, जब खातिमा हो तो ईमान पर खातिमा हो, इंतकाल के बाद अल्लाह ताला हम तमाम को अज़ाब कब्र से अज़ाब जहन्नम से नजात देकर हमारा ठिकाना जन्नत फिरदौस से फरमाए। आमीन वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्ना अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहू व नस्तईनुहू व नस्तगफिरुहू व नऊज़ु बिललाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم آمين واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمني ورحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا للصلاة.